अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मेरे पास है मिडेक्स कंपनी की ब्रांड चिल्ड्रंस कफ सिरप, जिसकी कंपोजिशन में आईवी लीव एक्सट्रैक्ट 35 mg शामिल किया गया है, जिसके बच्चों में होने वाली बलगमी खांसी, सीने की जकड़न के लिए बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं। ये बलगम को खारिज करके सांस लेने में आसानी पैदा करता है। अगर चिल्ड्रंस कफ सिरप की प्राइस की बात की जाए तो ये 240 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है, और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो ये 120 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। तो व्यूवर्स, ये थी मुख्तसर सी इन्फॉर्मेशन जो चिल्ड्रंस कफ सिरप के बारे में थी। अगर मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।